हेलो दोस्तों, आज ये दोबारा से एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। आज चला रहा हूँ मैं मारुति सुजुकी बलिनो। इसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम है और वो प्रॉब्लम भी दिखाऊंगा और उसको सॉर्ट भी करके बताऊंगा कैसे सॉर्ट होगी। ये एक आवाज़ सुनो, ये दरवाज़ा जो है ना, इसमें से आ रही है ये आवाज़। ठीक है, देखो सुनो, अगर सुनने में आ जाए समझ तो। आई थिंक सुनाई आ रही होगी। तो दोस्तों, ये जो नॉइस है ना, ये नॉइस है बेसिकली दरवाज़ों की क्रैकलिंग नॉइस। अभी ये आ कहाँ से रही है मैं आपको वो दिखाऊंगा। ठीक है, तो उसके लिए भी मैं गाड़ी से बाहर निकलता हूँ, गाड़ी को साइड में लगाता हूँ और ये क्रैकलिंग नॉइस अभी बंद करके दिखाता हूँ आपको कि ये कैसे बंद होगी और उसमें हुआ क्या है। तो 2 मिनट रुको, देखो गाड़ी लगाते हैं साइड में और ये बताता हूँ ये नॉइस क्यों आ रही है इसके अंदर। 1 मिनट, थोड़ी वीडियो लंबी हो जाएगी यार, बुरा मत मानना। ये क्रैकलिंग नॉइस आ रही है इसमें से। ये रबड़ देखो, ये रबड़ ना, ये रबड़ बीडिंग पूरी की पूरी जो है ये ड्राई हो गई है रबड़ बीडिंग। ये इस रबड़ बीडिंग की वजह से आ रही है और ये रबड़ बीडिंग जो है ना, ये इसके ऊपर स्क्रैच कर रही है ये। तो अब क्या करेंगे, हम इसके ऊपर लगाएंगे WD-40। वो भी मैं अभी लगा के दिखाता हूँ आपको। तो गाइस देखो, मैं WD-40 निकाल लाया हूँ। अब मैं इसको लगाता हूँ, उसके बाद साउंड सुनाऊँगा आपको। ये ऐसे करके इस पर लगाना है अपने को। ये प्रॉपर ये क्रैकलिंग नॉइस यही बना रहा है ये 101%। हमने इस पे लगा दिया, थोड़ा सा हम यहाँ पे भी लगाएंगे, शीशे के यहाँ पे भी, क्योंकि शीशे के यहाँ पर भी कई बार होता है कि शीशे की इधर से भी आवाज़ आती है। ठीक है, अब हम इसको उंगली से ऐसे रब कर देंगे हल्का हल्का। ठीक है, ऐसे करके। ये आवाज़ अभी ख़त्म हो जाएगी, देखो दिखाता हूँ। अब गाड़ी के अंदर बैठता हूँ, चला के सुनाता हूँ आपको। चलो गाइस, गाड़ी को मैंने स्टार्ट कर लिया और दोबारा से देखते हैं अभी आवाज़ आएगी नहीं आएगी। 1 मिनट, सीट बेल्ट लगा लेते हैं, सेफ्टी फर्स्ट। 1 मिनट भाई, सीट बेल्ट लगा ली है। अब सुनते हैं आवाज़। वॉइस गॉन, सुन लो भाई, अच्छे से सुन लो सारे के सारे। ये लो, बिल्कुल इधर ही मैंने माइक किया हुआ है, शीशे के इधर ही। वॉइस गॉन। तो गाइस, ये है WD